नमस्कार साथियों, आज फिर से हम आपके साथ नई औषधि लेके आएंगे और आपको हम उसके गुण बताएंगे, उस पेड़ का नाम बताएंगे और किस काम आता है। ये हम आपको बताएंगे। चलो देखते हैं। ये हमने तोड़ दिया है। ये पौधा है जो हमारे पहाड़ में पाया जाता है। ये भेड़ बकरियों को खिलाया जाता है। भेड़ बकरियों के काम आता है। इसकी पत्तियाँ भेड़ बकरी खाती है, इससे तंदुरुस्त रहती है, कभी बीमार भी नहीं होती। लेकिन लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, इसलिए लोगों तक इसकी जागरूकता और मैं इसकी पहचान दूंगा कि लोगों को किस काम आता है। लोगों के लिए ये बहुत ही बढ़िया, ये खांसी के काम आता है। लेकिन लोग तो भेड़ और बकरी को ही खिलाती है, लेकिन उनको ये पता नहीं है ये खांसी के काम आता है। इसका पता, जैसा ये एक तरफ से हरा एक तरफ से सफेद है, इसको कहते हैं बान। इसका नाम है बान, लेकिन ये औषधि है। इस औषधि को इस तरह से खाया जाता है। इसका जो रस है उसको हम चबाते रहेंगे और तो खाते रहेंगे, और गले की खराश, खांसी, जैसी भी खांसी होगी सब खत्म हो जाएगी। और छोटे बच्चों को किस तरह से दिया जाता है, छोटा बच्चा तो नहीं खा सकता। छोटे बच्चों के लिए इस तरह से इसकी पत्तियाँ लेनी है, इसकी पत्तियाँ लेनी है और इसको कूटना है, कूट कर इसका रस निकालना है कपड़े से छान कर, और इसकी 2-4 बूंदे शहद के साथ मिलानी है और बच्चों को दे देनी है। और जैसे कि जो बूढ़ा आदमी है, खांसी वाला रोगी आदमी है, बेचारा वो नहीं खा सकता, जिसके दांत नहीं है, उसके लिए भी कूट कर करनी है। इसमें कूटनी है ये पत्तियाँ, इसका रस निकालना है और उसमें थोड़ा सा शहद मिलाना है, थोड़ी सी काली मिर्च मिलानी है, थोड़ा सा अदरक का रस मिलाना है। फिर 1 चम्मच उसको सुबह शाम दो बूढ़े आदमी को, वो बिल्कुल खांसी दूर हो जाएगी। तो हम पहुंच गए अपने घर में औषधि लेके। ये हमारा चूल्हा है। हमने आजकल यहाँ बहुत ठंड है तो हमने आग जलाई सेकने के लिए। तो ये औषधि लगाइए। तो ये लकड़ का डंडा है, ये लकड़ी की कुंडी है। इस कुंडी में ये औषधि तैयार करनी है, लोहे की कुंडी में नहीं तैयार करनी, क्योंकि उसमें इसका असर खत्म हो जाता है। ये लकड़ी की कुंडी में बनानी पड़ती है। इस तरह से इसको डालना है कुंडी में, फिर इसको कूटना है। इस तरह से इसको कूटना है। इसका रस निकालना है, सब कूट के हमने कूट करके ये तैयार कर दी है। इसको आप पत्थर के ऊपर भी कूट सकते हैं, पत्थर के बिंडे से भी, लकड़ी से भी कूट सकते हैं। कूट कर तैयार कर दिया। सब जगह इसको कपड़े में लेना है। इस तरह से इसको कपड़े छान करना है, इसको कपड़े में लेना है। फिर हमें इस तरह से इसका रस निकालना है चम्मच पे। कपड़े छान के इसका कूट के फिर कपड़े में छान के ये हमने इसका रस निकाल दिया है। इस तरह से रस निकालना है, इसका रस निकाल दिया। फिर इसमें ये हमारा शहद है, ये हमारा शहद है, ये शहद। फिर हम इसमें थोड़ा शहद मिलाना है, इस तरह से शहद मिलाना है। फिर इसको शहद के साथ मिक्स करना है, इस रस को, इस रस को। ये हमारी खांसी की दवाई तैयार हो गई है। ज़्यादा ही खांसी है तो इसमें काली मिर्च डालनी है, अदरक का रस डालना है। तो फिर इसको इस तरह से खाना है। बहुत ही स्वादिष्ट दवाई है, बहुत ताकतदार होती है, बिल्कुल खांसी ठीक हो जाती है। बूढ़े को हो चाहे बच्चे को हो चाहे किसी को भी, बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो धन्यवाद, मिलते हैं आगे इसी तरह नई वीडियो के साथ।